रेगिस्तान में सूखा पड़ने से सारे मेंढक पानी के बिना मरने लगते हैं। तभी यह तोता और उसका बच्चा घूमते आते हैं और सारे मेंढक की जान बचाने की सोचते हैं। फिर तोता और उसका बच्चा फावड़ा से गड्ढा खोदते हैं और एक बड़ा तालाब बनाते हैं। फिर दोनों दूर नदी से मटके में पानी भरते हैं और लेकर आते हैं और तालाब में डालते हैं। अब तोता और उसका बच्चा बाल्टी में सभी मेंढकों को कोर रखते हैं और लेकर तालाब में छोड़ देते हैं, लेकिन कई मेंढक मर जाते हैं। फिर तोता अपने दोस्त जल परी के पास जाता है और जिंदा करने की दवा लेकर आता है और पानी में छोड़ देता है। फिर सारे मेंढक जिंदा हो जाते हैं, लेकिन तोता और उसका बच्चा रोने लगते हैं क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं